ब्रोजीट LS सिरप का इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह फेफड़ों की सांस की नली को चौड़ा करके काम करता है। यह फेफड़ों, श्वास नली और नाक में जमा बलगम को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी के साथ बलगम आसानी से बाहर निकल जाता है। यह सांस की नली में फ्लूइड की मात्रा बढ़ाकर बलगम की चिपचिपाहट को कम करके और उसे सांस की नली से बाहर निकालने में मदद करके काम करता है। ऐसी वीडियो और मेडिसिन की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें।